Welcome class. I think we should start now since we have waited for five minutes for the students to join. All right, let me share my screen. Okay, tell me if the PDF is visible. Thank you. Okay, has the Pranay Tete joined? Pranay Tete, please respond. Pranay, you have to call me after this lecture. 9:30 से अपना 10:15 चलता है, तो 10:15 से 10:30 के बीच में मुझे कॉल करना, ठीक है? Alright, let us start with the second type of the coupling that we had thought of doing in the class. So today we'll be doing design for flexible coupling. Now, the design procedure for rigid coupling and design procedure for flexible coupling is 90% same. Let me repeat. The design procedure for rigid coupling and the design procedure for flexible coupling is almost same, with a change of just a single step. With a change of just a single step in case of the flexible coupling. Okay. Now, how to know that the problem that is asked in exam belongs to flexible type of coupling? Now, first thing is you should know the types. As we have discussed, either आपको flange coupling पूछा जाएगा या फिर आपको bush pin coupling पूछा जाएगा. Now, if flange coupling is asked, you should know that flange coupling is a type of rigid coupling, and therefore, जो numerical है वो rigid coupling के हिसाब से solve करना है. और bush pin coupling ऐसा अगर आपके numerical में दिखता है, तो you should know bush pin coupling is a type of flexible type of coupling, and therefore, you should follow the steps which are meant for flexible type of coupling. Now, flexible type of coupling, जैसे मैंने कल आपको photos दिखाए थे. Now let me show you the photograph for rigid coupling. अब ये rigid coupling का photograph है जो आपके data book में भी available है. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे rubber material कहीं पे भी नहीं है, ठीक है? And that is the change from between rigid coupling and flexible coupling. ये flexible coupling का photograph है. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो dark black shaded जो portion है, it is the rubber element. इसका एक photograph मैंने आपको जब अपन ने coupling का introductory class किया था तब आपको मैंने दिखाया था. तो ये रबर एलिमेंट यहाँ पे एक एडिशनल चीज हो जाती है. सो लेट अस गो थ्रू द प्रॉब्लम स्टेटमेंट. प्रॉब्लम स्टेटमेंट जो है इसका कोई अलग नहीं होता है. द प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स आर प्रेटी मच द सेम. जैसा आपको रिजिड कपलिंग में देखने को मिलता है, वैसे ही सिमिलर न्यूमेरिकल स्टेटमेंट आपको फ्लेक्सिबल कपलिंग में देखने को मिलता है. सिर्फ डिस्टिंक्शन आता है नाम में. सो लेट अस रीड दिस प्रॉब्लम स्टेटमेंट टुगेदर. Design a suitable bush pin coupling to couple the shafts to transmit 20 kilowatt at 1000 rpm. Assume suitable material. इतना सिंपल है. सिर्फ रेटेड पावर दिया हुआ है 20 kilowatt और rpm दिया हुआ है 1000 rpm. ठीक है. Now like we did in rigid coupling, like we did in design of rigid coupling, वहाँ पे सबसे पहले हमने first step में हमने shaft design किया. ठीक है. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर numerical में material mentioned है तो ठीक है, अगर मटेरियल मेंशन नहीं है तो हम लोग सीधे सीधे शाफ्ट की और बोल्ट के लिए, शाफ्ट की और बोल्ट के लिए ऐसे ही 1030 ये मटेरियल ले लेंगे विच इज स्टील. एंड फॉर फ्लैंज हब ये दो चीजों के लिए हम लोग कास्ट आयरन मटेरियल सिलेक्ट कर लेंगे बिना सोचे. ठीक है. आप ये भी कर सकते हो कि आप किसकी वैल्यूज एसयूटी एसवाईटी और कास्ट आयरन की जो एसयूटी की वैल्यू है वो याद कर लेने का सीधा सीधा. ये आप जब एक साथ पढ़ोगे सब्जेक्ट तब आपको समझेगा कि कुछ कुछ मटेरियल ऐसे है जो हर बार हर जगह यूज होते हैं, तो उसका एसयूटी एसवाईटी याद कर लेने का, उतना टाइम बचता है अपना वो बुक्स वगैरह बुक्स के पन्ने पलटाने का. ठीक है. तो जैसे कि मैंने बताया था कि आपको शाफ्ट डिजाइन करना है. शाफ्ट का जो मटेरियल होता है वो डक्टाइल मटेरियल होता है. डक्टाइल मटेरियल हम स्टील लेते हैं. स्टील जैसे लास्ट न्यूमेरिकल में हमने ऐसे ही 1030 लिया था, यहाँ पे भी हम लोग ऐसे ही 1030 ले लेंगे. क्यों? क्योंकि न्यूमेरिकल में मेंशन नहीं है. तो उसका एसयूटी एसवाईटी वैल्यू लिख लिया हमने टेबल नंबर 2-7 से. ये हम कल कर चुके हैं, तो ये वैल्यू कहाँ से आई आपको पता होगा.
उसके हिसाब से एएसएमई कोड के हिसाब से 0.18 टाइम्स एसयूटी का वैल्यू लिया, 0.3 टाइम्स एसवाईटी का वैल्यू लिया, वो वैल्यूज कैलकुलेट कर ली, ये दो वैल्यूज में से छोटी वैल्यू हमने उठा ली विच इज 88.88। हमको पता है कि अगर शाफ्ट में की वे होता है तो वो वैल्यू को फिर से 25% से रिड्यूस करना पड़ता है, 25% से रिड्यूस करना मतलब 0.75 से मल्टीप्लाई करना, तो अल्टीमेटली अपने को टाउ मैक्स की जो वैल्यू मिलती है वो 66.66 मेगापास्कल मिलती है। ये चीज कोई नई नहीं है, ये हम लास्ट न्यूमेरिकल में भी किए हैं यहां तक के। उसके बाद आपको पता है वी गो फॉर फाइंडिंग आउट ऑफ टॉर्क, बराबर। नाउ टॉर्क इज 2πNT/60, पावर इज 2πNT/60। तो अगर हम इसको थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं तो जो अपने को इनपुट पावर दिया होता है वो रेटेड पावर होता है, रेटेड पावर को डिजाइन पावर में कन्वर्ट करना पड़ता है। ये आप फैक्टर याद रख लोगे तो भी चलेगा, अगर न्यूमेरिकल में कुछ ड्राइविंग ड्रिवन कंडीशन नहीं दिए तो सीधा सीधा उसको जो रेटेड पावर है आपका उसको 1.5 से मल्टीप्लाई कर देना है, सो एज टू चेंज इट टू डिजाइन पावर। तो इसके हिसाब से हमको टॉर्क की वैल्यू मिलती है विच इज 286.47 न्यूटन मीटर। अगेन आई एम टेलिंग यू कि आपको शाफ्ट, स्पर गियर, हेलिकल गियर, बेवल गियर, वर्म गियर, रिजिड कपलिंग, अब तक जो अपन ने 5 डिजाइन प्रोसीजर पढ़ी है, हर जगह हमने शाफ्ट डिजाइन किया है, हर जगह आपको यही प्रोसीजर यूज करनी है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, उसके बाद में आपको पता है हम लोग मैक्सिमम शियर स्ट्रेस थ्योरी के हिसाब से ये फॉर्मूला यूज करते हैं, यहां से अपने को डायमीटर मिलता है शाफ्ट का, फिर बेंडिंग स्ट्रेसेस को अकाउंट करने के लिए हम फिर से ये वैल्यू को 1.5 से बढ़ा देते हैं, 1.5 से बढ़ा देने के बाद हमको एक डायमीटर मिलता है, वो डायमीटर से हम अगेन टेबल नंबर 11-4 से स्टैंडर्ड डायमीटर फाइंड आउट करते हैं और लास्ट डायमीटर को हम लोग लेके आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप एग्जैक्टली सेम है, आप फ्लेक्सिबल कपलिंग की बात करो या रिजिड कपलिंग की बात करो, तो हम लोग अल्टीमेटली शाफ्ट डायमीटर इज इक्वल टू 45 mm पे हम लोग पहुंच गए। और अब यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है, हमने क्या किए थे रिजिड कपलिंग में, रिजिड कपलिंग में जैसे ही हमको डायमीटर मिल गया था तो ये सारे के सारे हमने जो डायमेंशन है वो कैलकुलेट किए थे विद द हेल्प ऑफ दिस रिलेशन, ठीक है। ये टेबल 12-1 वॉज फॉर रिजिड फ्लैंज कपलिंग, नाउ वी हैव टेबल नंबर 12-2 एंड इट इज फॉर बुश टाइप ऑफ कास्ट आयरन फ्लेक्सिबल कपलिंग, दैट मीन्स टेबल नंबर 12-1 अपने काम का नहीं है, अपने काम का टेबल नंबर 12-2 है, ठीक है। नाउ हियर यू कैन सी दैट डिपेंडिंग ऑन बोर, डिपेंडिंग ऑन बोर, नाउ बोर को ए बोला हुआ है, ठीक है, बोर को ए बोला हुआ है, लेट मी शो यू, ये देखिए ये जो बोर डायमीटर है इसको ए से डिनोट किया हुआ है, बराबर है। बोर डायमीटर मतलब हो गया शाफ्ट डायमीटर, बोर डायमीटर मतलब हो गया शाफ्ट डायमीटर जो अपना 45 आया हुआ है, जो अपना 45 आया हुआ है। तो आप देखिए ये B1 है, B1 के लिए मिनिमम शाफ्ट डायमीटर इज 12, मैक्सिमम इज 16, B3 के लिए मिनिमम इज 22, मैक्सिमम इज 30, B4 के लिए मिनिमम इज 30 एंड मैक्सिमम इज 45, अगेन फॉर B5 मिनिमम इज 45, मैक्सिमम इज 56। तो आप B4 या फिर B5, ये आपको शायद दिख नहीं रहा होगा प्रॉपरली, B4 या फिर B5 में से आप कोई भी एक कपलिंग सिलेक्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे B4 कपलिंग सिलेक्ट करके न्यूमेरिकल को सॉल्व किया है, तो लेट अस सिलेक्ट B4। B4 क्यों सिलेक्ट किया, क्योंकि अपना जो शार्प डायमीटर है B4 की रेंज में आ रहा है। तो अभी इसके बाद ये जो भी डायमेंशन है बी सी ई जी एच डी, नंबर ऑफ बोल्ट, बोल्ट डायमीटर, बुश डायमीटर, ये इसके सामने के जो भी डायमेंशन है वो अपने को लिख लेना है, ठीक है। नाउ मैंने एक नोट डाली हुई है आपके क्लासरूम वॉल पे, वो नोट मैं आपके लिए एक बार पढ़ता हूं। देखिए, देर इज अ मेजर करेक्शन इन द डिजाइन डेटा बुक, इट इज इन द टेबल 12-2, जो टेबल मैंने आपको ओपन करके दिया हुआ है, ये टेबल नंबर पे एक मेजर करेक्शन है, बहुत ही बड़ा करेक्शन है जो मैंने आपको यहाँ पे लिख के दिया हुआ है। द करेक्टेड कॉपी इज अटैच्ड हियर विद, आपको ये करना है कि ये पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड करना है, ठीक है। ये जो मैंने क्लासरूम वॉल पे पीडीएफ अपलोड किया हुआ है उसको आपको डाउनलोड करना है और देखना है कि हाउ इट इज डिफरेंट फ्रॉम द डेटा गिवन इन योर डेटा बुक, ठीक है। ये जो नोटेशंस यूज किए गए हैं, ये जो नोटेशंस यूज किए गए हैं सी ई जी एच डी, ये पूरे के पूरे चेंज है आपके इसमें,
ये हाफ डायमीटर में सी के साथ आपको ई मिल जाएगा, ये ई के जगह आपका एच जी यूज किया हुआ है, जी के जगह एच यूज किया हुआ है, बोल ट्रेसेस के जगह डी यूज किया हुआ है, पीसीडी में कुछ भी नहीं लिया हुआ है। तो ये थोड़ा सा एक मिस्टेक है डिजाइन डेटा बुक के टेबल नंबर 12-2 में जो आपको करेक्ट करना है। ठीक है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये दिस इज समथिंग, अदरवाइज न्यूमरिकल गलत हो जाएगा, अदरवाइज न्यूमरिकल गलत हो जाएगा। तो हमने लिख लिया आउटसाइड डायमीटर बी, आउटसाइड डायमीटर बी, आउटसाइड डायमीटर बी लिख दिया 132। ठीक है, उसके बाद में हब डायमीटर सी, हब डायमीटर सी कितना है 55, तो वो लिख दिया। उसके बाद में हब लेंथ ई, देखिए हब लेंथ इज गिवन बाय ई, हाउ मच इट इज 40, वो लिख लिया। देन फ्लैंज विड्थ, फ्लैंज विड्थ इज गिवन बाय जी, फ्लैंज विड्थ इज गिवन बाय जी, तो वो लिख लिया हमने 30। और ऐसे करते करते हमने सारी वैल्यूज वो टेबल में से लिख ली। आप यहाँ पे भी देख सकते हो जो सॉल्व किया हुआ है उसमें थोड़ा सा आपको काट के फिर से लिखा हुआ दिख रहा है, इट इज बिकॉज द करेक्शंस वर मेड लेटर ऑन। ठीक है, वो बहुत बड़ी मिस्टेक है, पता नहीं क्यों अब तक उन लोगों ने उसको रेक्टिफाई नहीं किया। आई एम रियली नॉट श्योर अबाउट इट कि वाई दे हैवंट करेक्टेड इट स्टिल, बट दिस इज द मेजर करेक्शन दैट यू ऑल हैव टू डू। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि कौन सा अब दो साइड बाय साइड मैंने पीडीएफ ली है, हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन सा डेटा अपने को इसमें ये करना है करके, मतलब कंपेयर करना है किस तरह से। तो देखते हैं हम लोग, 45 का अपना शार्प डायमीटर हो गया, आउटसाइड डायमीटर बी, आप देखो आउटसाइड डायमीटर, दिस इज द एक्सट्रीम आउटसाइड डायमीटर ऑफ द कपलिंग, बराबर है, डिनोटेड बाय बी। हब डायमीटर, दिस इज द हब पोर्शन, दिस इज द हब पोर्शन, इसका डायमीटर कितना, डिनोटेड बाय सी। हब लेंथ, हब लेंथ इज डिनोटेड बाय ई, तो ये देखो ये एक हब हो गया इधर का, वो हब लेंथ इधर का एल ई साइड हो गया, इधर का हब लेंथ ई हो गया। फ्लैंज विड्थ इज गिवन बाय डी जी, तो ये देखो ये फ्लैंज है, ये फ्लैंज का विड्थ डिनोटेड बाय जी। बोल ट्रेसेस इज डिनोटेड बाय एच, तो ये देखो यहाँ पे बोल ट्रेसेस है, बोल ट्रेसेस मतलब अ स्पेस विच इज यूज टू हाउस द बोल्ट, तो उसको बोल्ट ट्रेसेस बोला जाता है। ठीक है, देन पीसीडी, पीसीडी इज पिच सर्कल डायमीटर ऑफ द बोल्ट्स, तो ये देखो ये पिच सर्कल डायमीटर दिख रहा है आपको, कैपिटल डी, इट इज पिच सर्कल डायमीटर, नंबर ऑफ बोल्ट्स तो नंबर ऑफ बोल्ट्स है, बोल्ट डायमीटर इज एफ, तो ये यहाँ पे एफ डिनोट किया हुआ है। तो यहां से हमने वो सारी वैल्यूज पिकअप कर ली। नाउ डेटा बुक का काम बचा नहीं है अपना, नाउ सिंपली यू हैव टू चेक फॉर द वैल्यूज विच आर टेकन फ्रॉम द टेबल नंबर 12-2 फॉर कपलिंग नंबर D4। ठीक है, ये एक स्टेप है जो अलग है एज कंपेयर टू द डिजाइन फॉर रिजिड कपलिंग। ऑलराइट, ऑलराइट, रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स, थैंक यू। तो ये अपने को थोड़ा सा यहां तक के पहुंच गए, यहां तक के कोई किसी को कुछ भी टाइप का डाउट, एनी डाउट, पॉइंट्स वही है कि सेम है दोनों का, रिजिड और फ्लेक्सिबल को कैसा हम लोग गेस करें कि कौन सा न्यूमेरिकल रिजिड का है, कौन सा न्यूमेरिकल फ्लेक्सिबल का है। तो वो अगर आपको टाइप्स याद है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मतलब टाइप अगर आपको याद है तो आपको तो पता ही चल जाएगा प्रॉब्लम स्टेटमेंट पढ़ के कि कौन सा सही है कौन सा गलत है ना। तो उस तरह से मैंने बोला था आपको कि अगर फ्लैंज कपलिंग बोला है, फ्लैंज कपलिंग अगर बोला है वहां पे, तो फ्लैंज कपलिंग मतलब रिजिड टाइप ऑफ कपलिंग हो गई, और अगर आपको फ्लेक्सिबल कपलिंग बोला हुआ है, सॉरी बुशपिन टाइप कपलिंग बोला हुआ है, तो वी नो बुशपिन टाइप कपलिंग इज अ टाइप ऑफ फ्लेक्सिबल टाइप ऑफ कपलिंग, तो अपने को वो समझ जाता है, वो मैंने बोला था आपको। ठीक है, सो आई एम नॉट, ओके ठीक है, लेट मी स्टार्ट प्रेजेंटिंग अगेन, प्लीज कंफर्म इफ यू कैन सी द पीडीएफ, प्लीज कंफर्म इफ यू कैन सी द पीडीएफ। ओके,
ठीक है, बिफोर दैट चलो ठीक है, वी विल फिनिश विद द डिजाइन प्रोसेस फर्स्ट एंड देन आई विल गिव यू इंस्ट्रक्शंस फॉर द नेक्स्ट क्लास. तो ठीक है, नाउ व्हाट डू वी डू आफ्टर दिस. अपने पास अपन आपको अगर याद होगा कि हमने रिजिड कपलिंग डिजाइन करने के बाद, रिजिड कपलिंग के जब सेकंड स्टेप में हमने सारे के सारे डायमेंशंस लिख लिए, उसके बाद हमने हब चेक किया, हमने फ्लैंज चेक किया, हमने की चेक किया और हमने बोल्ट चेक किया. ये चार चीजें हमने चेक किए. ठीक है, यहाँ पे एक एडिशनल चीज है सिर्फ, और वो है आपका रबर बुश. वो कौन सा है? रबर बुश. क्योंकि देखो यहाँ पे की तो है, की है, उसके बाद में फ्लैंज है, हब है, बोल्ट्स है, बट एक एडिशनल यहाँ पे कंपोनेंट ऐड हुआ है और वो है आपका रबर बुश. सो देयर इज अ स्टेप विच चेक्स द डायमेंशन ऑफ द रबर बुश. ठीक है, ये एक सिर्फ एडिशनल एक यहाँ पे चेक है, अदर देन रिजिड टाइप ऑफ कपलिंग, अदर देन रिजिड टाइप ऑफ कपलिंग. ऑलराइट, सो लेट अस. और इस और जो फॉर्मूले है, जो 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 चीजें चेक करनी है, अगेन दोज आर वेरी मच सिमिलर टू व्हाट वी डिड इन द फ्लेक्सिबल कपलिंग. ठीक है, नाउ डिजाइन चेक फॉर हब. हमने क्या किया था, हमको पता है हब और फ्लैंज ये दोनों कास्ट आयरन से बने हुए मटेरियल है. नाउ अगर कास्ट आयरन से बने हुए मटेरियल है तो हमको इंड्यूस्ड शेयर, हमको पता है कि हब और फ्लैंज हम लोग सिर्फ शेयर के लिए चेक करते हैं. रिजिड कपलिंग में हमने देखा है कि हब एंड फ्लैंज आर चेक फॉर शेयर स्ट्रेस ओनली. नाउ इफ दे आर चेक फॉर शेयर स्ट्रेस ओनली, वी शुड नो द मैक्सिमम अलाउेबल कैपेसिटी ऑफ शेयर स्ट्रेस फॉर द हब एंड फ्लैंज मटेरियल. नाउ वी नो हब एंड फ्लैंज मटेरियल आर मेड ऑफ कास्ट आयरन. कास्ट आयरन का ग्रेड 20 लेते हैं हम लोग लास्ट न्यूमेरिकल के हिसाब से, उसका SUT 271 मेगापास्कल है, अगेन एज पर टेबल नंबर 2-7 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. उसके बाद में अगर SUT 271 मेगापास्कल है तो वहां से अलाउेबल शेयर स्ट्रेस कैसे निकालते हैं, तो SUT को हम फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड करते हैं. हमको पता है कास्ट आयरन है तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी हायर साइड पे लेना है. हमने 6 लिया, उसके हिसाब से परमिसिबल शेयर स्ट्रेस की वैल्यू है 45.16. नाउ दिस इज द परमिसिबल वैल्यू. हम क्या करते हैं, हम इंड्यूस्ड वैल्यू कैलकुलेट करते हैं. ठीक है, और इंड्यूस्ड वैल्यू जो है वो परमिसिबल वैल्यू से कम रहनी चाहिए, तब जाके अपन बोलते हैं कि डिजाइन ऑफ दैट पर्टिकुलर कंपोनेंट इज सेफ. फॉर्मूला भी जाना पहचाना है अपना, t = π/16 τ dh^4 - d^4 / dh. नाउ व्हाट इज dh? dh इज हब डायमीटर. हब डायमीटर कहां से लेंगे हम लोग, यहाँ पे ये देखो हब डायमीटर कितना है, 55 mm. तो हम लोग जब वैल्यूज पुट करते हैं यहाँ पे, और दिस इज शाफ्ट डायमीटर विच इज 45 τ^4, तो अपने को मिलता है कि जो इंड्यूस्ड वैल्यू है tau shear इज इंड्यूस्ड वैल्यू ऑफ शेयर स्ट्रेस, वो अपने को मिलती है 15.94 newton per mm², वेर एज मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू इज 45.16 newton per mm². एंड सिंस द इंड्यूस्ड वैल्यू इज लेस देन मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू, वी कैन से दैट द डिजाइन फॉर हब इज सेफ. डिजाइन ऑफ हब इज सेफ. ठीक है, आगे बढ़ते हैं. डिजाइन ऑफ बुश. नाउ दिस इज समथिंग दैट इज एडिशनल. अब ये जो लिखा हुआ है ये मैं आपको पढ़ के बताता हूं, आप उसको समझने की कोशिश कीजिए. मैं फिगर के थ्रू भी एक बार इसको एक्सप्लेन करता हूं और फिर हम आगे बढ़ेंगे. ठीक है, नाउ व्हाट इज रिटन. अ सुटेबल वैल्यू ऑफ बियरिंग प्रेशर हैविंग रिगार्ड टू द लाइफ एंड ड्यूरेबिलिटी ऑफ द रबर विल बी 0.35 MPa. नाउ दिस इज एन एजम्पशन वी आर मेकिंग, क्योंकि अपने पास रबर मटेरियल का डेटा अवेलेबल नहीं है डिजाइन डेटा बुक में. तो व्हाट वी आर डूइंग इज We are assuming suitable value of bearing pressure for the rubber material. और वो कितना लिया हमने, 0.35 MPa. ठीक है, Now this is an assumption. अगर numerical में कुछ अलग value दी है तो हमको वो assume करनी है. आपने numerical में rubber bush का bearing pressure का PB से denote करते हैं हम लोग. ठीक है, bearing pressure को हम लोग PB से denote करते हैं. कुछ दिया हुआ नहीं था तो हमने 0.35 MPa assume कर लिया. ठीक है, इससे higher values भी ले सकते हैं. ठीक है, लोअर वैल्यूज भी आ सकती है, लेकिन अगर एजम्पशन की बात है तो अपन 0.35 MPa लेंगे और आगे बढ़ेंगे. ठीक है, नाउ लेट एल बी द नेसेसरी लेंथ ऑफ द बुश. जो बुश है मैं आपको फिगर दिखा देता हूं. ये जो रबर बुश है इसका कुछ लेंथ होगा, ये जो रबर बुश है उसका कुछ लेंथ होगा. तो लेट अस से द लेंथ ऑफ द रबर बुश इज स्मॉल एल. ठीक है, ये अपन ने एजम्पशन किया. तो अभी अगर मुझे बियरिंग एरिया निकालना है तो मुझे इसका प्रोजेक्टेड एरिया चाहिए. बियरिंग एरिया अगर निकालना है तो मुझे इसका प्रोजेक्टेड एरिया चाहिए, एंड दैट विल बी गिवन बाय द डायमीटर
देखो प्रोजेक्टेड एरिया इसका क्या आएगा, डायमीटर मल्टीप्लाइड बाय द लेंथ ऑफ द बुश, डायमीटर मल्टीप्लाइड बाय लेंथ ऑफ द बुश, ठीक है ना। लेट मी गेट बैक टू नाउ व्हाट इज बुश डायमीटर, व्हाट इज बुश डायमीटर, लेट अस सी लिखा है क्या हमने, ये देखिए बुश डायमीटर, बुश डायमीटर कितना हुआ है 25 mm, ठीक है। तो यहां पे हम लोग वो डेटा इनपुट कर लेते हैं, प्रोजेक्टेड एरिया और बियरिंग एरिया ऑफ द बुश विल बी इक्वल टू 25 × L mm², दिस इज व्हाट प्रोजेक्टेड एरिया और बियरिंग एरिया। क्यों? क्योंकि अगर मैं बियरिंग प्रेशर एज्यूम कर रहा हूं तो मुझे बियरिंग एरिया चाहिए रहेगा, बराबर है, तब जाके मेरा बियरिंग फोर्स निकलेगा और बियरिंग फोर्स से मुझे प्रेशर निकलेगा, ठीक है, और वहां से अपन लेंथ को फाइनलाइज करेंगे, ठीक है। आप देखो यहाँ पे ये जो हमने डेटा यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे कहीं पे भी लेंथ ऑफ द बुश नहीं लिखा है। देखो आउटसाइड डायमीटर है, हब डायमीटर है, हब लेंथ है, फ्लैंज विड्थ है, बोल्ट रिसेस है, पीसीडी ऑफ बोल्ट है, नंबर ऑफ बोल्ट है, बोल्ट डायमीटर है, बुश डायमीटर है, नथिंग इज मेंशनड अबाउट लेंथ ऑफ द बुश, नथिंग इज मेंशनड अबाउट लेंथ ऑफ द बुश। ये देखो ये फिगर में भी इसका कुछ जिक्र नहीं है। तो ये स्टेप हम सिर्फ इसलिए करते हैं कि हम लेंथ ऑफ द बुश निकाल सके। ये देखो एल जो है अपना अननोन है, ऑलराइट नाउ वी नो टॉर्क का वैल्यू हम लोग स्टेप नंबर वन में निकाल चुके हैं, स्टेप नंबर वन में, तो हमको पता है इट इज बियरिंग फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, बियरिंग फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, हाउ मच विल बी रेडियस, इट विल बी पिच सर्कल डायमीटर डिवाइडेड बाय टू, हाउ मच विल बी द रेडियस, इट विल बी पिच सर्कल डायमीटर डिवाइडेड बाय टू। आप बोलोगे पिच सर्कल डायमीटर कहां पे है, स्टेप नंबर टू में है। देखिए पिच सर्कल डायमीटर ऑफ बोल्ट इज 90 mm और जो आपका बुश लगा हुआ है वो बोल्ट के अराउंड ही लगा हुआ है, इसलिए हम लोग ये पिच सर्कल डायमीटर यूज कर सकते हैं, ठीक है। सो इट इज ऑफ द फॉर्मूला फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस। नाउ फोर्स ये जो है ये एक बोल्ट की वजह से फोर्स है, अपने पास n नंबर ऑफ बोल्ट है, n मतलब n का वैल्यू कितना आया है अपना, n का वैल्यू अपना आया हुआ है 4, नंबर ऑफ बोल्ट कितने हैं 4, बराबर। तो ये जो बियरिंग फोर्स है अपने को टोटल बियरिंग फोर्स लेना पड़ेगा, तो इसलिए बियरिंग फोर्स फॉर वन बोल्ट मल्टीप्लाइड बाय नंबर ऑफ बोल्ट, तो बियरिंग फोर्स इनटू एन विल बी बियरिंग फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, इस तरह से ये फॉर्मूला है आपने, बराबर। नाउ टॉर्क वैल्यू अपन ने स्टेप नंबर वन में निकाल लिया 287.46 न्यूटन मीटर, वो न्यूटन मीटर को अपन ने न्यूटन एमएम में कन्वर्ट कर लिया, बियरिंग फोर्स की जगह अपन ने बी एफ लिख दिया, मल्टीप्लाइड बाय एन इज 4 फ्रॉम स्टेप नंबर 2 एंड पीसीडी इज इक्वल टू 90 एज पर स्टेप नंबर 2। इसको जब हम सॉल्व करते हैं, इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमको बियरिंग फोर्स आता है 1597 न्यूटन। नाउ दिस इज द बियरिंग फोर्स टेकन बाय 4 नंबर ऑफ बोल्ट्स, दिस इज द बियरिंग फोर्स टेकन बाय 4 नंबर ऑफ बुशेस, सॉरी दिस इज द बियरिंग फोर्स टेकन बाय 4 नंबर ऑफ बुशेस। तो प्रेशर कितना फिर, नाउ प्रेशर का वैल्यू अपने पास तो पता था नहीं, लेकिन अपन ने क्या किया, बियरिंग प्रेशर, मुझे अगर बियरिंग फोर्स अगर मैं इक्वेट कर रहा हूं प्रेशर के साथ तो यहां पे बियरिंग प्रेशर लेना पड़ेगा। नाउ बियरिंग प्रेशर अपन ने एज्यूम किया है 0.35 मेगापास्कल, तो यहां पे मैंने 0.35 लिख दिया, यहां पे मैंने फोर्स लिख दिया डिवाइडेड बाय एरिया, वी नो प्रेशर इज फोर्स अपॉन एरिया, एरिया क्या है अपना प्रोजेक्टेड एरिया 25 × L, और यहां से मुझे बुश की लेंथ मिल जाती है, और ये सिर्फ एक सिंगल या फिर दूसरा अपन चेंज बोल सकते हैं विच इज डिफरेंट देन द डिजाइन प्रोसेस फॉर रिजिड टाइप ऑफ कपलिंग, ठीक है। नेक्स्ट कमिंग टू स्टेप नंबर, दिस शुड बी स्टेप नंबर 5, डिजाइन चेक फॉर की। अब ये सारा सेम है फ्लेक्सिबल जैसा ही, फिर भी एक बार हम लोग देख लेते हैं। आपको पता है टाउ मैक्स का वैल्यू, दैट इज मैक्सिमम परमिसेबल शियर स्ट्रेस फॉर स्टील मटेरियल, हम लोग स्टेप नंबर 1 में निकाल चुके हैं, जो आया था 66.66, ठीक है। की का मटेरियल हमारे शाफ्ट के मटेरियल जैसा ही, जो वही होता है, जैसा ही नहीं वही होता है। तो हमने देखा कि की को अपने को शियर एज वेल एज क्रश के लिए चेक करना पड़ता है, तो वी शुड हैव टू वैल्यूज टू कंपेयर विथ, शियर में मैक्सिमम परमिसिबल शियर स्ट्रेस लगेगा और क्रश में मैक्सिमम परमिसिबल क्रशिंग स्ट्रेस लगेगा। तो मैक्सिमम परमिसिबल क्रशिंग स्ट्रेस कैसे निकालते हैं, इट इज 2 times द मैक्सिमम परमिसिबल शियर स्ट्रेस। तो क्रश शियर स्ट्रेस अपने को पता है 66.66 मेगापास्कल लेकर के स्टेप नंबर 1 के हिसाब से, तो मैक्सिमम परमिसिबल क्रशिंग स्ट्रेस निकाल लिया अपन, इट इज 2 times मैक्सिमम परमिसिबल शियर स्ट्रेस, वो अपने लिख लिया यहां पे। नाउ अगेन फ्रॉम टेबल नंबर 7-5, यहां से आपको की के डायमेंशन मिलते हैं बेस्ड ऑन द शाफ्ट डायामीटर। क्या मिलता है आपको, की के डायमेंशन बेस्ड ऑन द
शियर बेस्ड ऑन द शार्प डायामीटर। अब ये देखो डायमीटर 45 के हिसाब से अगर आप न्यूमेरिकल वन में मैं आपको लेके चलता हूँ, तो हमने न्यूमेरिकल वन में की डायमेंशंस ऑलरेडी लिखे हुए हैं डायमीटर 45 के हिसाब से। विड्थ जो है वो 14 है, एज जो है वो 9 है, और जो लेंथ है वो हब लेंथ जितनी है। ठीक है, जो लेंथ है वो हब लेंथ जितनी है। ठीक है, तो यहाँ के की के डायमेंशन शार्प डायमीटर सेम है तो विड्थ 14 सेम आएगी, हाइट 9 आएगी। नाउ एल के शुड बी इक्वल टू हब लेंथ। अब देखो यहाँ पे लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे चेंज ऐसा है कि यहाँ पे अपने को टोटल लेंथ चाहिए रहता है, वी वॉन्ट टोटल लेंथ ऑफ द हब, दैट इज ई प्लस ई। बराबर, नाउ ई का वैल्यू कितना दिया हुआ है आप देखिए 40 mm। हब लेंथ मतलब सिर्फ एक साइड का हब नहीं, अपने को सिर्फ एक साइड में की चाहिए क्या, नहीं अपने को दोनों साइड में की चाहिए, तो हब लेंथ को अपन ने ऐड कर लिया और अपने को हब लेंथ मिली 80 mm। ठीक है, नाउ अगेन चेकिंग द की इन शियर, शियर में अगेन टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस। फोर्स की जगह पर अपन ने शियर फोर्स डिवाइडेड बाय शियर एरिया मल्टीप्लाइड बाय एरिया, तो अपने को बेसिकली क्या मिलता है यहाँ पे, फोर्स इंटू रेडियस। फोर्स की जगह पर क्या लिखा हुआ है, शियर स्ट्रेस डिवाइडेड बाय शियर एरिया मल्टीप्लाइड बाय शियर एरिया। नाउ शियर एरिया फॉर की इज गिवन बाय विड्थ मल्टीप्लाइड बाय लेंथ। शियर एरिया फॉर की इज गिवन बाय विड्थ मल्टीप्लाइड बाय लेंथ, और यहां से अपने को इंड्यूस्ड वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस मिल जाएगी। ठीक है, नाउ 287.46 × 10³ लिख लिया, टाउ निकालना है, बी इज इक्वल टू 14, एल इज इक्वल टू 80 यहां से लिख दिया हमने, और ये 45/2 लिख रहा है, लेकिन ये 45 चाहिए, रेडियस मतलब 45 चाहिए, दिस शुड बी 45। ये लिखने के बाद अपने को शियर स्ट्रेस का वैल्यू मिलता है 11.4, विच इज लेस देन मैक्सिमम परमिसेबल वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस, मैक्सिमम परमिसेबल वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस, एंड हेंस द की इज सेफ इन शियर। नाउ लेट अस चेक द की इन क्रशिंग, लेट अस चेक द की इन क्रशिंग। अगेन टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस। लेट मी सी वाई इज इट रिटन एज 45/2, व्हाट इज 45, ओके, कैन एनीवन प्लीज चेक मी, चेक फॉर मी इफ दिस कैलकुलेशन इज करेक्ट, दिस चेकिंग द की इन शियर, कैन एनीवन प्लीज चेक फॉर मी। Please check if the calculations are correct. Someone has to respond. मतलब 45/2 लेके करेक्ट आता है? All right. चलो ठीक है, चेकिंग द की इन शेयर इज 45/2, लेट अस चेक द फिगर एंड डिसाइड व्हाई 45/2 इज टेकन। की विल बी प्लेस्ड हियर एंड द वैल्यू ऑफ सी शुड बी, हाउ मच इज द वैल्यू ऑफ सी, लेट अस चेक, 55, हाफ डायमीटर इज 55। PCD of bolt is 90 and radius should be 45. All right, I'll come to it. For now, let us carry forward with the calculations. So we know torque is force multiplied by radius. Now in crushing, force again is crushing stress divided by crushing area. Crushing stress divided by crushing area multiplied by crushing area. That would leave us with crushing force multiplied by radius. So induced value of crushing force यहाँ से अपने को मिल जाएगी, which is 35.48 and which is way less than the maximum permissible value of crushing stress. And hence we can say the key is safe in shear as well as in crushing. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now we check design of flange. Again, flange as we know is made up of cast iron, and cast iron का हम लोगों ने जो maximum permissible value है वो already निकाल चुके हैं, allowable shear stress value which is 45.16 megapascal,
नाउ ये फॉर्मूला आपको थोड़ा अलग लग रहा होगा, लेकिन अगेन दिस इज द सेम फॉर्मूला. दिस इज टॉर्क इज इक्वल टू पाई इंटू डी. दिस इज टॉर्क इज पाई इंटू डी विच इज अगेन एरिया, सरफेस एरिया, सॉरी सर्कमफरेंस. पाई इंटू डी इज सर्कमफरेंस मल्टीप्लाइड बाय शियर स्ट्रेस वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय द रेडियस. ठीक है, तो आपके पास चॉइसेस ऐसी है कि अगेन द परमिस एक्चुअल थिंग दैट यू शुड डू इज यू शुड डिराइव दिस फॉर्मूले ऑन द स्पॉट. बट इफ यू कैन डू इट, तो द ओनली वे लेफ्ट इज यू रिमेंबर दिस फॉर्मूले. ऑल राइट, नाउ लेट अस गो टू द फिगर. प्लीज कीप दिस फॉर्मूला इन माइंड. पाई इंटू सी इंटू जी माइनस एच, पाई इंटू सी इंटू जी माइनस एच इंटू टाउ इंटू सी बाय टू. नाउ सी इंटू जी माइनस एच, सी इंटू जी माइनस एच वाई. अब देखिए सी क्या है, डायमीटर. सो पाई इंटू डी हो गया. अब देखिए ध्यान से, एक मिनट. सी इज डायमीटर तो पाई डी हो गया. नाउ दिस शुड बी थिकनेस, दैट इज पाई डी टी. दिस शुड बी थिकनेस, तब जाके ये एरिया होगा, तब जाके ये एरिया होगा. नाउ शियर स्ट्रेस इज फोर्स अपॉन एरिया. शियर स्ट्रेस इज फोर्स अपॉन एरिया. ये एरिया कैंसल आउट हो जाएगा, तो अपने को मिलेगा फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस, विच इज अगेन द फॉर्मूला फॉर टॉर्क. नाउ वाई दिस इज थिकनेस, ये तो डायमीटर पता चल गया आपको फिगर देख के. वाई दिस इज थिकनेस, आप देखिए ये जो फ्लैंज है, फ्लैंज थिकनेस अगर मैं बोलता हूं तो ये टोटल आपका फ्लैंज है, बराबर है. एक्चुअल में फ्लैंज थिकनेस का वैल्यू आपने लिखा होगा ऊपर. देखो फ्लैंज विड्थ कितना लिखा हुआ है, 30 mm. फ्लैंज विड्थ कितना लिखा हुआ है, 30 mm. आप बोलोगे सर फिर यहां पे मैं जी माइनस एच क्यू ले रहा हूं, जी माइनस एच क्यू ले रहा हूं. वो ओके, एक मिनट. I don't know why this is happening. इन अपने आप ही बंद हो जाता है, ऐसा पहले नहीं होता था. I don't know why. ठीक है, और एक बार रिपीट करता हूं. This torque is pi dt into shear stress, shear force upon shear area. तो ये area और ये pi dt area cancel हो जाएगा, तो अपने को force multiplied by radius मिलता है सीधा सीधा. ठीक है, now this is d as I have shown in figure. ये देखिए ये d है, c जो है ये फ्लैंज का डायामीटर है. नाउ फ्लैंज थिकनेस में अपन ने जी में से एच क्यू माइनस किया. नाउ वेन एवर वी आर टेकिंग एन एरिया वी हैव टू टेक द मिनिमम एरिया. ठीक है, ये जी पूरा का पूरा थ्रू एंड थ्रू एरिया नहीं है, जी में से इतना एरिया अवेलेबल नहीं है अपने पास फ्लैंज का. ठीक है, तो इसलिए अपन ये जी में से ये एच माइनस करते हैं, और अपने को पाई डी इंटू जी माइनस एच ऐसा एरिया यहां पे लिखना पड़ता है. ठीक है, तो उसके हिसाब से हमने टाउ इंड्यूस का वैल्यू निकाला, और सी बाय टू इसलिए क्योंकि लेट अस सी व्हाट इज सी. सी इज हाफ डायमीटर, तो डायमीटर डिवाइडेड बाय टू विल गिव अस रेडियस. तो दिस इज टाउ इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस. नाउ व्हेन वी फाइंड आउट द कैलकुलेटेड वैल्यू ऑफ द इंड्यूस्ड वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस, इट कम्स आउट टू बी इक्वल टू 4.03 मेगापास्कल, विच इज अगेन लेस देन द मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू ऑफ 45.16 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, एंड देयरफॉर वी कैन से दैट द फ्लैंज डिजाइन इज सेफ. ठीक है, अभी एक थोड़ा रश करके हम लोग 5 मिनट में डिजाइन चेक फॉर बोल्ट ले लेते हैं, उसके बाद में अगले क्लास में क्या करना है थोड़ा सा. देर इज अ चेंज इन द वे आई हैड थॉट ऑफ, तो थोड़ा सा अलग तरीके से हम लोग अगला लेक्चर लेने वाले हैं. तो फिलहाल लेट अस फोकस ऑन द डिजाइन चेक फॉर बोल्ट. नाउ अगेन बोल्ट इज मेडअप ऑफ स्टील, बोल्ट इज मेडअप ऑफ स्टील, इट इज अ डक्टाइल मटेरियल, देयरफॉर वी हैव टू चेक इट. एंड अपने को पता है कि बोल्ट शियर एज वेल एज क्रशिंग लोड में आता है. तो हमने देखा कि बोल्ट नंबर ऑफ बोल्ट्स 4 है, उसका पीसीडी 90 है, और उसका जो डायमीटर है ऑफ बोल्ट इज दिस 12 mm. नाउ लेट अस चेक द बोल्ट इन शियर. ठीक है, फॉर्मूला कैसे आएगा, टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस. टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस. फोर्स कैसे लिखेंगे हम लोग, एरिया मल्टीप्लाइड बाय शियर स्ट्रेस, एरिया मल्टीप्लाइड बाय शियर स्ट्रेस. नाउ शियर स्ट्रेस इज शियर फोर्स डिवाइडेड बाय शियर एरिया. शियर स्ट्रेस इज शियर फोर्स डिवाइड बाय शियर एरिया. एरिया न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में से कट जाएगा, तो अपने को शियर फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस मिलेगा, और उस तरह से यह फॉर्मूला आया हुआ. ठीक है,
ये वैल्यूज हम लोग इनपुट करते हैं तो इंड्यूस्ड वैल्यू अगेन 14.12 मेगापास्कल आती है, विच इज लेस देन मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू, हेंस द बोल्ट इज सेफ इन शियर. नाउ लेट अस चेक फॉर बोल्ट इन क्रशिंग. नाउ क्रशिंग में अगेन अपने को टॉर्क इज इक्वल टू फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस चाहिए, तो फोर्स आपको अपन ने शियर स्ट्रेस अपॉन शियर एरिया लिखा, शियर एरिया कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली अपने को शियर फोर्स मल्टीप्लाइड बाय रेडियस ऐसा फॉर्मूला मिलता है. और जिस तरह से हमने आपको याद होगा कि रिजिड कपलिंग में टोटल नंबर ऑफ बोल्ट्स नहीं लिए थे, यहाँ पे भी आपको टोटल नंबर ऑफ बोल्ट्स नहीं लेने हैं, ओनली हाफ ऑफ द बोल्ट्स आर कंसिडर्ड एज दे आर नॉट फिटेड बोल्ट्स. अगर न्यूमेरिकल में ऐसे बोलते हैं कि फिटेड बोल्ट्स है तो आपको पूरा वैल्यू लेना है, अदरवाइज ऑलमोस्ट इन 100% ऑफ केसेस क्रशिंग चेक करते वक्त बोल्ट का आपको हाफ द नंबर ऑफ बोल्ट्स एज्यूम करना है. ठीक है. नाउ दिस F into G minus H इज द क्रशिंग एरिया. मैं आपको फिगर में दिखा देता हूँ F into G minus H क्रशिंग एरिया कैसे आपको विजुअलाइज होता है. सो दिस इज F, G minus H. सो F into G minus H, दिस इज विड्थ, दिस इज हाइट, और दिस इज हाइट एंड दिस इज विड्थ, G minus H. तो अपने को इतना जो एरिया है वो अपने को क्रशिंग एरिया करके पता चल रहा है. ठीक है. तो वो क्रशिंग एरिया हमने यहाँ पे लिख लिया, और उस तरह से इंड्यूस्ड वैल्यू ऑफ क्रशिंग स्ट्रेस हमने फाइंड आउट की, विच कम्स आउट टू बी इक्वल टू 17.74 मेगा पास्कल, विच इज अगेन लेस देन मैक्सिमम परमिसिबल वैल्यू ऑफ क्रशिंग स्ट्रेस, एंड देयरफॉर बोल्ट्स आर सेफ इन क्रशिंग आल्सो. ठीक है. तो अभी अगर आप देखते हैं इसको, अगर मैं समराइज करता हूं